सो हेलो गाइस, कैसे हो आप सभी लोग। वेलकम टू माय चैनल विजय गेमिंग। तो आज की इस वीडियो में अपना जो अधूरा मिशन है वो पूरा करने वाले हैं और अभी लोन वुल्फ खेल रहे हैं अपन। तो चलिए रेडी करते हैं लोन वुल्फ। आगे कोई भी आ सकता है, देखते हैं आज क्या क्या है, कौन कौन आएगा। उनको रिक्वेस्ट डालेंगे और लेंगे ग्रुप में और उनको 100 डायमंड का रिडीम कोड देंगे। तो शुरू करते हैं, चलो। मैं इस वीडियो का पार्ट 2 भी बनाऊंगा जिसके अंदर मैं उनको रिडीम कोड दूंगा। तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर से कर लेना। सामने भाई रिप नोट भाई आए हैं। इनके साथ कोई बंदा नहीं आया है वैसे, आएगा कोई, थोड़ा बहुत टाइम लग जाएगा। अच्छा आ गए हैं भाई, चलो। पहले तो भी इनको पहनना पड़ेगा। एक बंदा ऑफलाइन लग रहा है मेरे हिसाब से। ऑफलाइन होगा तो इसको गिफ्ट नहीं मिल पाएगा। अरे भाई कोई टेंशन नहीं, इनको गिफ्ट जरूर से दूंगा मैं पार्ट 2 में। अगर आपको पार्ट 2 चाहिए तो कमेंट में पार्ट 2 लिख देना। सब्सक्राइब जरूर से कर लेना मेरे भाई, प्लीज़। लाइक भी कर लेना चैनल को। वैसे तो एक भाई ऑफलाइन है, क्या कर सकते हैं पर कुछ कर भी नहीं सकते अब तो। चलो वीडियो बने रहना और वीडियो को पूरा जरूर से देखना प्लीज़। तो चलो शॉटगन ले लिए मैंने वैसे। तो आप सब ये बताना कि ओल्ड ओल्ड प्लेयर इस गन को क्या कहते थे, तो कमेंट में ज़रूर से लिख देना। मेरे हिसाब से तो देसी गट्टा बोलते थे इस गन को। अभी के टाइम पे तो इसको शॉटगन बोला जाता है, पहले पहले के टाइम पे इसको देसी गट्टा बोलते थे। आपके हिसाब से आपने कुछ नाम सुना हो तो कमेंट में ज़रूर से लिख देना। अभी 4 राउंड होने वाले हैं और बंदे ने कुछ किया नहीं है यार वैसे। और हेडशॉट नहीं लग रहा है यार, बॉडी बॉडी लग रहा है। अरे गया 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 गया, मैं गया। ओ मर गया मर गया मर गया। ओ मेरे दोस्त ने मार भी दिया एक को। मेरे दोस्त को भी बुलाऊंगा मैं ग्रुप में, देखते हैं। 4 राउंड हो चुके हैं ऑलरेडी, अब क्या करें। अब ये लास्ट राउंड है। ये सामने बंदा आ चुका है वैसे और ये राउंड समाप्त होने वाले हैं। अभी एक एक बंदा रह गया लास्ट। तो अगली वीडियो में ज़रूर आना। अगर आपकी यूआईडी लिख दोगे कमेंट के अंदर तो मैं आपको भी ज़रूर ले लूँगा और रिडीम कोड दूंगा। वैसे बंदा कहाँ गया है, बंदा इतने में कहाँ छुप गया। तो चलो बोया हो चुकी है।